क्या तुम मजाक कर रहे हो? मैं इस खेत के गंदे पानी में नहाऊंगा, मेरे कपड़े खराब हो जाएंगे। एक छोटी सी बात के लिए तुमने मुझे गाल पे लगा दिया। यार ये लड़कियां दिमाग से इतना गर्म क्यों होती है, बातों बातों में मार देती है। अगर आज मैं अपनी गर्लफ्रेंड को नहाने का छोटा सा पुल बनाकर नहीं दिया तो ना जाने वो क्या करेगी, वरना ये लड़की भी मुझे काजल की तरह छोड़ के चली जाएगी। दोस्तों मैं बहुत ही गरीब हूँ, फिर भी अपनी गर्लफ्रेंड की ख्वाहिश पूरी करने के लिए दिन रात मेहनत करता हूँ। गाइस मैंने बहुत सी लोगों की मुँह से सुना है रोज वीडियो बनाने से लोगों की गरीबी धीरे धीरे दूर हो जाता है, लेकिन मेरी गरीबी तो और भी बढ़ता ही जा रहा है। प्यारे दोस्तों क्या आप इस गरीब को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे? प्लीज दोस्तों इस गरीब का भला हो जाएगा। अरे वाह ये नहाने का पुल तो जल्दी ही बन गया। चलो मैं अपनी गर्लफ्रेंड को दिखाती हूँ। ये देखो मैंने तुम्हारे लिए नहाने का बंदोबस्त कर लिया, आप खुश हो ना?